जो भी दुश्मन दुश्मन है मेरे सलफ का, जल रहा था أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما ہر طرح کی تعریف حمد و ثنا اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس نے ہم سارے انسانوں کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا اور ساتھ ہی ساتھ ہم سب کی رشد و ہدایت کے خاطر بہت سارے انبیاء کرام کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا. ان تمام انبیاء کرام پر درود و سلام کا نذرانہ ہو، بالخصوص ہمارے اور آپ کے پیارے نبی، آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. برادران اسلام، دینی ملی بھائیوں، آج کا موضوع خطابت ہے، نفس کی اصلاح کیوں ضروری ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مقدس کی چند آیتیں تلاوت کی گئی، جس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، قسم ہے نفس کی اور اس ذات کی قسم جس نے نفس کو ٹھیک ٹھاک کیا اور نفس کے اندر نیکی، برائی، بدی و تقوی کا مادہ رکھا. نفس انسانی کے اندر اچھائی، برائی ودیت کر دی گئی. انسان کے نفس کے اندر نیکی کا جذبہ بھی ہے اور برائی کا جذبہ بھی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قد افلح من زکاہا، کامیاب ہو گیا وہ انسان جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، اپنے نفس کو پاک و صاف رکھا. وقد خاب من دساہا، اور نامراد، ناکام ہو گیا وہ انسان جس نے اپنے نفس کی اصلاح نہ کی، اپنے نفس کو پاک و صاف نہ رکھا. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انسان کو کامیاب بتایا ہے جو اپنے نفس کو پاک اور صاف رکھے، ہر طرح کی گندگی سے، ہر طرح کی برائی سے، غلاظت سے، گناہ سے اپنے نفس کو جس قدر انسان صاف اور پاک رکھے گا اسی قدر وہ کامیاب ہوگا. اس لیے نفس کی اصلاح کی بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ کامیابی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. اور یاد رکھیں، یہ جو نفس ہے اس کی تین قسمیں ہیں، ایک ہے نفس امارہ، ایک ہے نفس لوامہ، اور ایک ہے نفس مطمئنہ. نفس تو ایک ہی ہے، لیکن مختلف حالتوں کے اعتبار سے ان کی تین قسمیں بتائی جاتی ہیں. نفس امارہ کیا ہے؟ نفس امارہ یہ وہ چیز ہے، یہ وہ ہے جو انسان کو برائی پر ابھارتا ہے، جو انسان کو گناہوں پر ابھارتا ہے، جو انسان کو ہمیشہ گناہوں کا حکم دیتا ہے، برائی پر ورغلاتا ہے. اور نفس لوامہ، نفس لوامہ یہ ہے کہ جب انسان سے کوئی خطا، کوئی غلطی، کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو خود اس کے ضمیر میں احساس کا ایک مادہ ہوتا ہے
जो उन्हें एहसास दिलाता है कि हाँ हमसे फला गुनाह हुआ है, हमसे गलती हुई है, हमसे ख़ता हुई है, ये है नफ्स लवामा, जो इंसान को एहसास दिलाती है कि हाँ हमसे गलती हुई है। और एक है नफ्स मुतमईना, जो ईमान लाने के बाद बड़े इत्मीनान और सुकून रहता है, इताअत इलाही, जिक्र इलाही में बड़ा सुकून और इत्मीनान महसूस करता है, यह है नफ्स मुतमईना। मेरे भाइयों, अब हमारे और आपके सामने, हमारी और आपके ज़िंदगी में ये चैलेंजेस हैं कि हम नफ्स अम्मारा को नफ्स मुतमईना कैसे बनाएं, नफ्स लवामा को नफ्स मुतमईना कैसे बनाएं। और याद रखिए, ये जो नफ्स है इसके अंदर खैर का पहलू भी है, शर का पहलू भी है। नफ्स के अंदर खैर का जज्बा भी है, बुराई का जज्बा भी है। हमें और आपको करना क्या है, अपने नफ्स को उन बुराइयों से, उन खराबियों से अपने नफ्स को आगाह रखना है। और जो नफ्स में खैर का पहलू है, अच्छाई है, उसको परवान चढ़ाने की ज़रूरत है। मेरे भाइयों, अगर देखा जाए, गौर किया जाए, तो नफ्स इंसानी में ढेर सारे बुराई का पहलू है, जो आज हम में से अक्सर लोगों के साथ वही गालिब आ जा रहा है, जो नफ्स के अंदर बुराई पनप रही है, जो नफ्स के अंदर बुराई जन्म ले रही है, वही बुराई हमसे सादिर हो जा रही है। याद रखिए, नफ्स इंसानी के अंदर एक बहुत बड़ा शर ये मौजूद है कि नफ्स इंसानी इसकी अरमाने बहुत है, इनकी ख्वाहिशात बहुत है, इसकी तमन्नाएं बहुत है, इसकी आरजुएं बहुत है, इनकी ख्वाहिशात बहुत है। इंसानी नफ्स के अंदर इतनी ख्वाहिशात हैं, इतनी अरमाने हैं कि हज़ार साल की ज़िंदगी दे दी जाए तब भी उन अरमानों और उन ख्वाहिशात की तकमील के लिए काफ़ी ना होगी। इतनी तमन्नाएं और ख्वाहिशात नफ्स इंसानी के अंदर है। मेरे भाइयों, हमारे और आपका नफ्स कहता है कि ख्वाहिशात की पूरी करो, ख्वाहिशात को पूरी करो, लेकिन हमारी शरीयत कहती है कि ख्वाहिशात नफ्स को दुनिया में कम से कम रखो, अपने ख्वाहिशात को दुनिया में कम से कम रखो। क्यों? इसलिए कि ये दुनिया ख्वाहिशात पूरी करने की जगह नहीं है, ये दुनिया आरमानों को पूरी करने की जगह नहीं है, ये दुनिया आरजुएं और तमन्नाएं को पूरा करने की जगह नहीं है, बल्कि इस दुनिया में अरमानों की कुर्बानी देनी पड़ेगी, ख्वाहिशात की कुर्बानी देनी पड़ेगी, इस दुनिया में अपने तमन्नाओं की कुर्बानी देनी पड़ेगी। और जो अपने ख्वाहिशात की कुर्बानी देता है, अपनी चाहतों की कुर्बानी देता है, वह इंसान कामयाब होता है। और जो अपने नफ्स के हर ख्वाहिशात के पीछे भागता है, अपनी हर ख्वाहिशात को पूरी करता है, याद रखो ऐसे लोग कल क़यामत के दिन नाकाम होंगे। काफिरों के बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, यौम युरजुल लजीन कफरू अलन नार अज़हबतुम तय्यबातकुम फी हयातकुम अद्दुनिया। अल्लाह फरमाता है कल क़यामत के दिन काफिरों को जब नारे जहन्नम में पेश किया जाएगा और उससे कहा जाएगा कि तुमने तो अपनी सारी आरजुएं, अपनी सारी लज्जतें दुनिया में पूरी कर ली, अपनी सारी ख्वाहिशात तुमने दुनिया में पूरी कर ली, अब यहाँ सिवाय अज़ाब जहन्नम के और कुछ नहीं है। ये आयत हमें और आपको ये मैसेज दे रही है कि दुनिया ख्वाहिशात पूरी करने की जगह नहीं है। और जहाँ हमारा नफ्स कहता है ख्वाहिशात को पूरी करो, वहीं एक मोमिन का किरदार यह होना चाहिए कि अपनी ख्वाहिशात को कुचले, अपने ख्वाहिशात को दबाए और दुनिया में अपने ख्वाहिशात को कम से कम तर रखे। इसी तरह मेरे भाइयों, नफ्स इंसानी के अंदर एक शर का पहलू यह भी है, इंसानी नफ्स में एक शर यह भी मौजूद है कि नफ्स इंसानी हर चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चाहता है, हर चीज़
ज़्यादा से ज़्यादा चाहता है माल, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए कारोबार, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए दौलत, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए ओहदा मनसब, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए शोहरत, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए नाम, ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए। मेरे भाइयों, ये कसरत की चाहत नफ्स के अंदर एक शर्त मौजूद है, और ये कसरत की जो चाहत है, ज़्यादा की जो चाहत है, यही चीज़ है जो इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है। जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अल्हाकुमुत्तकासुर, अल्लाह फरमाता है कि लोगों को कसरत की चाहत ने अल्लाह की इबादत से गाफिल कर रखा है। आज हम देख सकते हैं इसको, हम अपनी आँखों से मुशाहिदा कर सकते हैं इसको। आज हम में से अक्सर व बेशतर अल्लाह की इबादत से दूर क्यों हैं, नमाजों से दूर क्यों हैं, कुरान की तिलावत से दूर क्यों हैं? अल्लाह के घर आबाद करने के बजाय हम दुनिया को आबाद करने के पीछे क्यों भाग रहे हैं? आज हम गुनाहों में जा रहे हैं, नेकियों में हमारा शौक़ और जज्बा नहीं है। क्यों? इसलिए कि आज हम में से अक्सर इंसान कसरत चाहत के पीछे भाग रहे हैं। हमारा नफ्स कहता है और चाहिए और चाहिए, और हम उसके पीछे भाग रहे हैं। याद रखो मेरे भाइयों, ये इंसान के अंदर जो हिर्स व हवस और लालच की जो भूख है, ये भूख मिटने वाली नहीं है, ये लालच ख़त्म होने वाली नहीं है। इंसान के अंदर जो ये हिर्स और ज़्यादा कसरत की जो चाहत है, ये उसी वक्त मिटेगी जब इंसान मर जाएगा। इंसान हिर्स व हवस की ये भूख उसकी कब्र के सिवा कोई और बुझा नहीं सकती। यही वजह है अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर इब्ने आदम को सोने से भरा हुआ दो पहाड़ की वादी दे दी जाए तो वो तीसरी वादी की तमन्ना करेगा, वो तीसरी वादी की तमन्ना करेगा। मेरे भाइयों, ये कसरत चाहत और ज़्यादा की चाहत इंसान की कभी पूरी होने वाली नहीं है। इसलिए हम इसके पीछे भागकर हम अपने आखिरत को क्यों बर्बाद करें, हम अपनी नेकियों को क्यों तबाह करें, हम नमाजों को क्यों ज़ाय करें, हम तिलावत कुरान से क्यों दूर हो जाएं? आज हम में से अक्सर की यही हालत है। कसरत चाहत ने आज हम सबको अल्लाह की इबादत से गाफिल कर दिया है। आप पूछिए, किसी से भी पूछिए कि हमारी नमाजें क्यों छूटती हैं? हमें माल दौलत कमानी है, हमें पैसा कमाना है, अल्लाह के घर में क्यों नहीं आने का वक्त मिल रहा है? हमें दुनिया बनाना है, हमें दुनिया संवारना है, कुरान की तिलावत के लिए वक्त क्यों नहीं मिल रहा है? हमें दुनिया में तरक्की करना है, हमें पैसा कमाना है, हमें हमारी नमाजें क्यों छूट रही है? एक मुसलमान आवाज़ तो कान में आती है हय्या अलस्सलाह हय्या अलफलाह, लेकिन हमारे दिलों में वो एहसास भी नहीं होता। हाँ, हमें नमाज के लिए पुकारा जा रहा है, हाँ हमें नमाज के लिए बुलाया जा रहा है। जिस तरह एक काफिर, एक मुशरिक, यहूदी, नसारा अजान को सुनकर उन्हें कुछ एहसास नहीं होता, उन्हें कुछ उसका दिल मलामत नहीं करता, आज हम मुसलमानों में से अक्सर लोगों की यही हालत है। अजान सुनने के बाद भी हमारा दिल ये गवारा नहीं करता है कि हम नमाज को जाएं, हम मस्जिद की तरफ जाएं। हालांकि हम फुर्सत में होते हुए भी घर में बैठे हुए रहते हैं, दुकानों में बैठे रहते हैं, हम गोली कोचों सड़कों पर बैठे रहते हैं, लेकिन हमारा दिल एक बार भी ये नहीं कहता है, नहीं, आजान हो रही है हमें मस्जिद चलना चाहिए, आजान हो रही है हमें नमाज के लिए जाना चाहिए, नहीं। आज हम दुनिया के चक्कर में आकर हम अपने आखिरत को बर्बाद और तबाह कर रहे हैं। मेरे भाइयों, कहने का मतलब यह है कि नफ्स इंसानी के अंदर एक बहुत बड़ा शर ये मौजूद है। कसरत की चाहत, हिर्स हवस की चाहत, लालच और लालच की चाहत, ये नफ्स इंसानी के अंदर मौजूद है। अल्लाह हमारी शरीयत कहती है, हिर्स हवस के बिलमुकाबिल कनात को अपनाओ, कनात को अपनाओ। कनात क्या चीज है? मेहनत करने के बाद, तगदौ करने के बाद, कोशिश करने के बाद जो रिस्क मिल जाए, जो रोज़ी मिल जाए, उस पर सब्र कर लेना।
और अल्लाह का शुक्र करना यही कनात है। लालच के बिलमुकाबिल, हिर्स हवस के बिलमुकाबिल हमारी शरीयत ने कनात को पसंद किया है। इसलिए हमारे दिलों में जब भी ये बात आए कि हमें और चाहिए और चाहिए और चाहिए, तो वहाँ कनात को अपनाओ, सब्र को अपनाओ और जो मिला है, जितना मिला है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, ना शुक्रा मत मनो। तो कहने का मतलब ये है, कसरत की चाहत ने आज हम मुसलमानों को अल्लाह के घर से दूर कर दिया है, नमाज़ों से दूर कर दिया है। ये सारी बातें हम सुनते हैं, जानते हैं, इसके बाद भी हमें एहसास नहीं होता और हमारा दिल ये नहीं कहता है नहीं, चलो आज तक हमने ऐसी ज़िंदगी गुजारी है, आज के बाद से इंशाल्लाह हम अपनी ज़िंदगी को बदलेंगे, अपने आमाल को बदलेंगे, नमाज़ों का पाबंद बनेंगे। फिर भी हमारा दिल ये गवारा नहीं करता, हमारा दिल कितना सख्त हो चुका है, हमारा दिल कितना काला हो चुका है, आप इसी से अंदाज़ा कीजिए। जब तक अभी मस्जिद में है, जैसे यहाँ से बाहर निकलेंगे फिर वही बात, फिर वही हाल। आज़ान होगी, मुअज्जिन आज़ान देंगे, मस्जिद में जो पहले से चार पांच बूढ़े बुजुर्ग आते हैं वही लोग। आखिर क्यों, हम अपने आप को कब बदलेंगे, हम अपने आमाल को कब बदलेंगे, हम अपनी ज़िंदगी को कब बदलेंगे? कहीं ऐसा ना हो हम कल के चक्कर में हमें अभी मौत आ जाए, कल के चक्कर में हमारी मौत आ जाए, फिर क्या जवाब दोगे रब को, क्या जवाब दोगे जब कब्र में सवाल और जवाब होगा, क्या जवाब दोगे कल आखिरत में? इसलिए मेरे भाइयों, अभी से इरादा करके उठो, अभी मस्जिद से उठो तो इरादा करके उठो। हमारी जो गफलत की ज़िंदगी गुजरी, अल्लाह से माफ़ी मांगो, तौबा करो। लेकिन आज से और जब जैसे ही असर की अज़ान होगी, मगरिब की अज़ान होगी, ईशा की अज़ान होगी, फजर की अज़ान होगी, हम पहली फुर्सत में पहली सब आने की कोशिश करेंगे। ये इरादा करके उठो, कहीं ऐसा ना हो, कहीं ऐसा ना हो नमाज़ों को छोड़ते रहें और आपकी नमाज़ें पढ़ने की बारी आ जाए, आपके जनाजे पढ़ने की बारी आ जाए। इसलिए कसरत की नफ्स ख्वाहिशात के पीछे मत भागो और कसरत की चाहत के पीछे मत भागो। ये नफ्स इंसान के अंदर ये शर मौजूद है, कसरत की चाहत, और हमारी शरीयत कहती है कनात को अपनाओ, सब्र को अपनाओ और उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो। इसी तरह मेरे भाइयों, हमारे नफ्स इंसानी में एक शर ये भी मौजूद है, एक बुराई ये भी मौजूद है, इंतकाम का जज्बा, इंतकाम का जज्बा है, बदला लेने का जज्बा। किसी ने किसी को सताया, किसी ने किसी को परेशान किया, किसी ने किसी को गाली दी, किसी ने किसी को मारा, मेरे भाइयों नफ्स इंसानी इंतकाम के मामले में बड़ा शदीद वाकई हुआ है। हमारी शरीयत वैसे इजाज़त देती है कि अगर आप पर कोई ना हक जुल्म करता है तो जितना जुल्म किया है आप उतना बदला ले सकते हैं, शरीयत ने इसकी इजाज़त दी है। लेकिन हमारी शरीयत ने वही ही ये बात भी बताई है कि अफजल ये है, बेहतर ये है कि सामने वाले को माफ़ कर दो, सामने वाले को माफ़ कर दो। इंतकाम का जज्बा मत रखो, बदला लेने का जज्बा मत रखो। और जो माफ़ करता है ये बहुत बड़ी बात होती है, ये बहुत बड़ी बात है। अल्लाह फरमाता है वलमन सबरा वगफरा, कि जिसने माफ़ कर दिया ये बहुत बड़ी बात है, ये बहुत अजीमत वाली बात होती है। और याद रखो, माफ़ करना ये बड़े लोगों का काम है। किसी ने हमें सताया, हमें तड़पाया, हम पर जुल्म किया और उसे माफ़ कर दिया तो ये बड़े लोगों का काम है। छोटे लोग में ये ताकत नहीं होती है कि हम माफ़ कर दें, छोटे लोगों की ये ताकत नहीं है कि हम सामने वाले को माफ़ कर दें। माफ़ करना ये बड़े लोगों की बात है, बड़े लोगों का काम है, छोटे लोग माफ़ नहीं कर सकते। और याद रखो, जिसके पास पावर है, ताकत है और वो माफ़ करे, अल्लाह अकबर, तो ऐसे शख्स की क्या फजीलत है, क्या फजीलत है।
मैं बदला ले सकता हूँ, मैं इंतकाम ले सकता हूँ, मैं बदला ले सकता हूँ, मेरे पास पावर है, मेरे पास ताकत है, लेकिन अगर मैं माफ़ करता हूँ तो क्या फजीलत है कल क़यामत के दिन। अल्लाह के नबी की हदीस है कि ऐसे शख्स को कल क़यामत के दिन सारे लोगों के सामने इज्जत से नवाजा जाएगा, अल्लाह अकबर, इज्जत से नवाजा जाएगा। लेकिन आज ये खूबी आज हमारे अंदर नहीं है। नफ्स इंसानी के अंदर जो इंतकाम का जज्बा है, बदला लेने का जज्बा है, हम बड़े आसानी से इसको हम इस पर अमल कर बैठते हैं। नहीं मेरे भाइयों, माफ़ करने का जज्बा रखो, अफ़ दरगुज़र की सिफ़त अपने अंदर पैदा करो। आज देखो कितने ऐसे मुसलमान हैं, भाई भाई में नफ़रत है, एक भाई दूसरे भाई से ना बातचीत, ना आना जाना, ना लेन देन, भाई बहन में कोई मामला हो गया, बाप बेटे में कोई मामला हो गया, चचा भतीजे में कोई मामला हो गया, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान में कोई मामला हो गया, हम तो बदला लेंगे, हम माफ़ करने वाले नहीं हैं, मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, मैं माफ़ कर दूँ। नहीं मेरे भाइयों, मैंने कहा माफ़ करना ये बड़े लोगों का काम है, छोटे लोगों की ये ताकत नहीं है कि वह माफ़ कर दे। आज कितने रिश्ते ऐसे हैं, कितने मुसलमान ऐसे हैं जो जज्बे इंतकाम के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम बदला लेंगे तभी हमें सुकून मिलेगा। अल्लाह अकबर, हम जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं, हम जिस नबी की उम्मती हैं, उस नबी की कभी सीरत पढ़ लिया करो, उस नबी की ज़िंदगी कभी पढ़ लिया करो, हयात तय्यबा को कभी पढ़ लिया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी उठा कर देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी से बदला ना लिया, कभी किसी से इंतकाम ना लिया। उस नबी का कलमा पढ़कर हम मुसलमान हुए हैं, हम मुसलमान हैं और उस नबी का कलमा पढ़ते हैं, उस नबी का नमाजों में फॉलो करते हैं, उस नबी में निकाह के वक्त खुतबाए निकाह पढ़ते हैं, उस नबी को हम मस्जिदों में आते हुए फॉलो करते हैं, लेकिन जब मामला बदले का आता है, इंतकाम का, माफ़ी का आता है, वहाँ हम अपने नफ्स का जो शर मौजूद है उसको गालिब कर देते हैं, उसको दबा नहीं पाते हैं। हमारे नफ्स में जो इंतकाम का जज्बा है, हम उस पर फौरन वाकई हो जाते हैं। अल्लाह अकबर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते में जा रहे थे, मुत्तफ़क़ुन अलैह की रिवायत है, यानी यह हदीस सही बुखारी सही मुस्लिम में हदीस है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था, रास्ते में चले जा रहे थे, एक देहाती आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोटी किनारे वाली चादर को ओढ़े हुए थे, एक देहाती आता है और वो चादर ज़ोर से खींचता है, जिसकी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले पर निशान पड़ जाता है, और फिर क्या कहता है वो देहाती, ए मोहम्मद, आप मुझे अल्लाह ने जो माल दिया है और आपके पास है, उनमें से मुझे कुछ दीजिए। यहाँ देखिए भाई, गौर से सुनिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा था, नबी का किरदार कैसा था, नबी के नफ्स के अंदर किस कदर माफ़ी और अफ़ दरगुज़र का जज्बा था, आप अंदाज़ा कीजिए। वो देहाती आता है, गले वो चादर खींचता है, गले पर निशान पड़ जाता है और ऊपर से माल का सवाल भी करता है, अल्लाह अकबर। लेकिन नबी ने उसके साथ कैसा सलूक किया, अल्लाह अकबर। हदीस के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी ने जब उस देहाती की तरफ देखा, फ़ज़ाही का, अल्लाह के रसूल हंसते हुए उसकी तरफ देखा, मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा, अल्लाह अकबर, तकलीफ़ पहुंचाई, नबी को तकलीफ़ पहुंचाई, बेअदबी की, चादर खींचा, गले में निशान पड़ गया और ऊपर से माल भी मांग रहा है। अल्लाह के नबी जब उसके तरफ देखते हैं तो मुस्कुराते हुए देखते हैं, अल्लाह अकबर, कैसे अखलाक थे। आज हमें कोई गाली दे दे तो हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, मारने की तो दूर की बात। नबी के अखलाक को अपनाओ, अफ़ दरगुज़र को अपनाओ। नबी को तकलीफ़ पहुंची लेकिन अल्लाह के रसूल ने माफ़ कर दिया और माल देने का भी हुक्म दिया, कहा उसको माल दो, उसको माल भी दिया गया। अल्लाह अकबर, कैसा अखलाक था नबी का, कैसा किरदार था। तो ये खूबी हमें और आपको अपनाने की ज़रूरत है। मैंने कहा कि नफ्स इंसानी के अंदर जहाँ ढेर सारे शर मौजूद है, बुराई मौजूद है, एक शर ये भी है, इंतकाम का जज्बा,
بدلہ لینے کا جذبہ، میرے بھائیو انتقام کے جذبے کو کچل دو، مسل دو، رکڑ دو، ختم کر دو، اور عفو درگزر کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرو، معاف کرنے کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرو. اگر آپ معاف کرتے ہیں تو اللہ آپ کو دنیا میں بھی عزت دے گا اور آخرت میں بھی عزت سے نوازے گا. لیکن شرط ہے ہمیں معاف کرنے کا جذبہ رکھنا چاہیے. آج کی ہمارے اور آپ سے دوریاں کیوں ہیں؟ ایک بھائی دوسرے بھائی سے، بھائی بہن سے، ایک رشتہ دار دوسرے رشتہ دار سے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے، ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی سے دوری کیوں اختیار کیے ہوئے ہیں؟ کیونکہ ہم معاف ایک دوسرے کو کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ گالی دے، ہم اس کے بدلے میں 100 گالیاں. یہ ہمارے آج اخلاق ہے. نعوذ باللہ، استغفر اللہ. نہیں میرے بھائیو، نبی کی سیرت کو اپناؤ، نبی کے اخلاق کو اپناؤ، دنیا میں بھی عزت ملے گی، آخرت میں بھی عزت ملے گی انشاءاللہ. اور نفس انسانی کے اندر ڈھیر سارے سر موجود ہیں، ایک آپ کے سامنے رکھ کر بات ختم کرتا ہوں مختصر. نفس انسانی کے اندر، انسانی نفس کے اندر ایک شر یہ بھی موجود ہے، ہر انسان کا نفس بڑائی چاہتا ہے. میں بڑا بنوں، دنیا مجھے بڑا کہے، دنیا مجھے بڑا جانے، بڑا مانے. ہر نفس انسانی کے اندر یہ شر موجود ہے کہ لوگ مجھے بڑا کہے، بڑا جانے، بڑا مانے. میرے بھائیوں، ہماری شریعت کہتی ہے خود کو چھوٹا جانو، خود کو چھوٹا مانو، چھوٹا جانو، اور لوگوں کی نظروں میں بڑا بنو، اپنی نظروں میں چھوٹا بنو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعاؤں میں یہ چیز مانگا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کیا کرتے تھے، اللہ مجھے خود کی نظروں میں، اپنی نظروں میں چھوٹا بنا، چھوٹا بنا، اور لوگوں کی نظروں میں مجھے بڑا بنا. آج معاملہ الٹا ہے، ہم اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے ہیں، ہم اپنے آپ کو بہت اچھا سمجھتے ہیں، دوسروں کو اپنے سے کم تر سمجھتے ہیں. اور یہی تکبر ہے، یہی گھمنڈ ہے، یہی غرور ہے. خود کو بڑا سمجھنا، دوسروں کو چھوٹا جاننا، خود کو اچھا سمجھنا، دوسروں کو حقیر جاننا. میرے بھائیوں، ہر نفس انسانی کے اندر یہ شر موجود ہے. ہر نفس انسانی چاہتا ہے میں بڑا بنوں، لوگ مجھے بڑا جانے، لوگ مجھے بڑا مانے. نہیں، اس طرح کے جو شر ہیں اس کو کچلنے کی ضرورت ہے، اس کو مسلنے کی ضرورت ہے، اس کو دبانے کی ضرورت ہے، تب جا کے ہماری نفس کی اصلاح ہوگی. اور یاد رکھو، ہمارے نفس کی اصلاح ہوگی تو کامیاب ہوں گے. جیسا کہ آیت ابھی پڑھی گئی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے نفس کی اصلاح کی، اور ناکام ہے وہ انسان جس نے اپنے نفس کی اصلاح نہ کی. تو ضرورت اس بات کی ہے ہم اپنے نفس کو ٹٹولیں، اپنے نفس کو دیکھیں، شر غالب آ رہا ہے یا خیر غالب آ رہا ہے، یا ہم اپنے خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں یا شریعت کے احکامات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. ہمیں اور آپ کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے، نفس کو ٹٹولنے کی ضرورت ہے. نفس کو بے لگام نہ چھوڑو، خواہشات کے پیچھے مت بھاگو، ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے. ہم خواہشات کے پیچھے بھاگو گے، دنیا میں بھی ذلیل ہو گے، آخرت میں بھی ناکام ہو گے. اس لیے خواہشات کے پیچھے مت بھاگو. اگر اس طرح کے خواہشات آئے تو اسے دبانے کی کوشش کرو، اسے دبانے کی کوشش کرو، اور جو اچھی چیزیں ہیں، اچھی خواہشات ہیں، ان کو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ ہم سارے مسلمانوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ پڑھنے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنے، مطالعہ کرنے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کی طرح ہمیں بھی اپنے اخلاق کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. یا پروردگار، ہمارے نفس اگر بے لگام ہے، اللہ تو ہدایت دینے والا ہے، تو ہمیں ہدایت دے کہ ہم اپنے نفس کو قابو میں رکھیں، اپنے نفس کو کنٹرول رکھیں، اور اور ناجائز خواہشات سے اپنے آپ کو بچا سکیں. یا پروردگار، ہم سارے مسلمانوں کو ہر طرح کے چھوٹے بڑے گناہوں سے محفوظ رکھ. یا پروردگار، ہم میں سے جو بھی مسلمان مرد ہو کے عورت جو اہل ایمان ہیں، بیمار ہیں، اللہ تو شفا دینے والا ہے، تو انہیں شفا کاملہ وعاجل عطا فرما. یا پروردگار، جو قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، اللہ تو انہیں قرض کی ادائیگی کی توفیق دے. یا پروردگار، جب تک دنیا میں رہیں عقیدہ توحید پر قائم و دائم رکھ، اور جب ہمارا خاتمہ ہو کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہمیں خاتمہ نصیب فرما. آمین.